छरे छबीले छायल सब सूर सुजान नवीन जोगे पद चरे अस बार प्रति जे अस कला प्रवीण। लखन श्री रामचंद्र की जय। सभी चुने हुए छबीले छैल सूरवीर चतुर और नवयुवक हैं। प्रत्येक सवार के साथ 2 पैदल सिपाही हैं जो तलवार चलाने की कला में बड़े निपुण हैं। बांधे बिरद वीर रन गाड़े निकस भय पुर बाहिर ठाणे। फिर ही चतुर तुरग गति नाना हर सही सुन सुन पवन निशाना। सूरता का बाना धारण किए हुए रणधीर वीर सब निकल कर नगर के बाहर आ खड़े हुए। वे चतुर अपने घोड़ों को तरह तरह की चालों से फेर रहे हैं और भेरी तथा नगाड़े की आवाज सुन सुनकर प्रसन्न हो रहे हैं। रथ सारथन विचित्र बनाए ध्वज पताक मन भूषण लाए। चंवर चारु किंकिन धुन करहीं भानु जान सुभाय पर हरहीं। सारथियों ने ध्वजा पताका मणि और आभूषणों को लगाकर रथों को बहुत विलक्षण बना लिया है। उनमें सुंदर चमर लगे हैं और घंटियां सुंदर शब्द कर रही हैं। वे रथ इतने सुंदर हैं मानो सूर्य के रथ की शोभा को छीन लेते हैं। श्याम करन अगणित है होते ते तन रथन सारथन जोते। सुंदर सकल अलंकृत सोहे जनहि बिलोकत मुनि मन मोहे। अगणित श्याम कर्ण घोड़े थे। उनको सारथियों ने उन रथों में जोत दिया है जो सभी देखने में सुंदर और गहनों से सजाए हुए सुशोभित हैं और जिन्हें देखकर मुनियों के मन की भी मोहित हो जाते हैं। जे जल चलहि थलहि कीनाई टाप न बूढ़ भीग अधिकाई। अस्त्र शस्त्र सब साजु बनाई रथी सारथि ले बुलाई। जो जल पर भी जमीन की तरह ही चलते हैं। वेग की अधिकता से उनकी टाप पानी में नहीं डूबती। अस्त्र शस्त्र और सब साज सजाकर सारथियों ने रथियों को बुला लिया। चढ़े चढ़े रथ बाहिर नगर लागी जुरन बरात। होत सगुन सौंदर्य सबहि जो जहि कारज जात। लखन श्री रामचंद्र की जय। रथों पर चढ़ चढ़ कर बारात नगर के बाहर जुटने लगी। जो जिस काम के लिए जाता है सभी को सुंदर सगुन होते हैं। कलत कर बरहि परी अंबारी कहि न जाहे जहि भांति संवारी। चले मत गज घंट बिराजी मनहु सुभग सावन घन राजी। श्रेष्ठ हाथियों पर सुंदर अंबारियां पड़ी हैं। वे जिस प्रकार बजाएं सजाई गई थीं सो कहा नहीं जा सकता। मतवाले हाथी घंटों से शोभित होकर चले मानो सावन के सुंदर बादलों के समूह हैं गरजते हुए जा रहे हों। वाहन अपर अनेक विधाना शिव का सुभग सुखासन जाना। तिन चढ़ चले विप्र बर वृंदा जनु तनु धरे सकल श्रुति छंदा। सुंदर पालकियां सुख से बैठने योग्य तामजान और रथ आदि और भी अनेकों प्रकार की सवारियां हैं। उन पर श्रेष्ठ ब्राह्मणों के समूह चढ़कर चले मानो सब वेदों के छंद ही शरीर धारण किए हुए हों। मांगध सूत बांध गुण नायक चले जान चढ़ी जूझहि लायक। बिसर ऊंट वृषभ बहु जाति चले वास्तु भरी अगणित भांति। मागध सूत भाट और गुण गाने वाले सब जो जिस योग्य थे वैसी सवारी पर चढ़कर चले। बहुत जातियों के खच्चर ऊंट और बैल असंख्यों प्रकार की वस्तुएं लाद लाद कर चले।
कोटहि कांवरि चले कहारा, विविध वास्तु को बरने पारा। चले सकल सेवक समुदाय, निज निज साजु समाजु बनाई। कहार करोड़ों कांवरें लेकर चले, उनमें अनेकों प्रकार की इतनी वस्तुएं थीं कि जिनका वर्णन कौन कर सकता है। सब सेवकों के समूह अपना अपना साज समाज बनाकर चले। सबके और नर भर हरसो, पूरत पुलक शरीर। कबहि देखिबे नयन भर, राम लखन दो वीर। लखन श्री रामचंद्र की जय। सबके हृदय में अपार हर्ष है और शरीर पुलक से भरे हैं। हम श्री राम लक्ष्मण दोनों भाइयों को नेत्र भर कर कब देखेंगे। गारे जाहि घंटा ध्वनि, गारे जाहि गज घंटा ध्वनि। घोरा रथ रव बाजे, हंस चहुरा। निधारे घनहि घुमरहि निशाना, निज पराये कछु सुनय न काना। हाथी गरज रहे हैं, उनके घंटों की भीषण ध्वनि हो रही है। चारों ओर रथों की घरघराहट है, घोड़ों की हिनहिनाहट हो रही है। बादलों का निरादर करते हुए नगाड़े घोर शब्द कर रहे हैं। किसी को अपनी पराई कोई बात कानों में सुनाई नहीं देती। महावीर भूपत के द्वारे, रज होई जाए पसान पवारे। चढ़ी अटारहि देखहि नारी, लिए आरती मंगल थारी। राजा दशरथ के दरवाजे पर इतनी भारी भीड़ हो रही है कि वहां पत्थर फेंका जाए तो वह भी पिस कर धूल हो जाए। अटारियों पर चढ़ी स्त्रियां मंगल थालों में आरती लिए देख रही हैं। गावहि गीत मनोहर नाना, यति आनंद न जाय बखाना। तब सुमंत्र दुई चंदन साजी, जो तेरा बिहय निंदक बाजी। और नाना प्रकार के मनोहर गीत गा रहे हैं। उनके अत्यंत आनंद का बखान नहीं हो सकता। तब सुमंत्र जी ने दो रथ सजाकर उनमें सूर्य के घोड़ों को भी मात करने वाले घोड़े जोते। दो रथ रुचर भूप पहियाने, नहीं सारद पहि जाहि बखाने। राज समाज एक रथ साजा, दूसर तेज पंज अति भ्राजा। दोनों सुंदर रथ भी राजा दशरथ के पास ले आए, जिनकी सुंदरता का वर्णन सरस्वती जी से भी नहीं हो सकता। एक रथ पर राजसी सामान सजाया गया और दूसरों जो तेज का पुंज है अत्यंत ही शोभायमान था। तहीं रथ रुचर बशिष्ठ कहो, हरस चढ़ाए नरी। साप चलो चंदन सुमरी, हरे गुण गौर गणेश। लखन श्री रामचंद्र की जय।